अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब? सब कैसे हैं? खैरियत से? ठीक ठाक है माशाल्लाह। तो आज तारीख़ हो गई है तकरीबन 5 सितंबर सॉरी। तो जनाब आज वर्कशॉप में और इंजन फ़िट कर रहे हैं उस्ताद हमारे, आपको दिखाता हुआ चलूँ, ठीक है ना। ये दाऊद उस्ताद हैं, पिस्टन हाथ में लिए में, माविया इनके साथ लगा हुआ है, ये हमारे साथ हैं भाई, हमारे कारीगर हैं ये भी, ठीक है ना। तो इंजन फिट हो रहा है कमिंस 6 BT, ठीक है ना जी। अब आपको दिखाते हुए चलते हैं। चेक करें आप पिस्टन डालने का तरीक़ेकार। माशाल्लाह राड रख, ये चेक करें आप, राड देना माया इस तरीके से पिस्टन को सेंटर करके हमने इसमें एल्की डाल दी है ताकि पिस्टन अंदर ना जा सके, ताकि रिंग दबाने में आसानी हो। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाते रहते हैं, तो काइंडली आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी मेहनत को और काविशों को सराहें। यार क्लिप करना रिंग क्लिप लगा दिया गया है। बस इस तरीके से पिस्टन को डाउन कर दिया गया है। बिस्मिल्लाह, ये देखें जनाब, पिस्टन बैठ चुका है। हथौड़े के दस्ते के आगे कपड़ा लगा के ताकि पिस्टन पे निशान ना आए। ये देखें डाउन की हुई है क्रैंक शाफ्ट। बिस्मिल्लाह, हाँ जी। तो जनाब अब कैप पे आयल लगा के, और देखें बिगिन की कैप की मक्खी का जो मुंह होता है ना, वो हम रखते हैं अपोजिट साइड पे, ठीक है। तो वो आपका आएगा आयल कूलर की तरफ, ठीक है। और अब बिगिन के बोल्ट टाइट किए जा रहे हैं इसके। बिगिन के बोल्ट टाइट करते वक्त इस चीज़ का ख्याल रखना होता है कि दोनों बोल्ट बराबर के टाइट हों। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरा पे बनाओ मेरी मान जैसा रोटी कटे ज़ोहर की भी अज़ान का टाइम हो गया, इंशाल्लाह ताला नमाज की भी तैयारी करेंगे। ये देख लें, ये सारी हमारी वर्कशॉप है, ये सब काम हो रहा है। फिर दाऊद उस्ताद, मौसम कैसा है आज का? माशाल्लाह ज़बरदस्त मौसम है, बारिश का इम्कान भी है। बारिश का इम्कान भी है कराची में, कराची के अंदर मलीर कैंट। सफाई जारी और सारी है माशाल्लाह। देखें कितने अच्छे तरीके से इंजन को वॉश किया गया है और कितनी सफाई का ख्याल किया जा रहा है।
इस साइड से आ जाओ। चलो जाओ। जनाब तरीक़ेकार आपको दिखा दिया गया है। वीडियो के साथ जुड़ा रहा करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहें। इंशाल्लाह ताला ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आप लोगों के लिए बनाते रहते हैं। ठीक है, 3 पिस्टन डल चुके हैं इंशाल्लाह ताला। ठीक है जनाब, तो बाकी हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और हम सबको इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह ताला आगे भी आपको दिखाते रहेंगे। ठीक है जी, अल्लाह हाफ़िज़।